مزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنه الدائمه الباقيه على اعدائهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اما بعد اوصيكم ونفسي بتقوى الله وقال علي بن ابي طالب عليه الصلاه والسلام صلى الله محمد وعلى محمد اذا استولى الصلاح على الزمان واهله ثم اسى رجل اذن برجل لم تظهر منه حربه فقد ظلم. اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی دعوت دیتے ہوئے، اس لیے کہ تقوی الہی انسان کی کامیابی اور اس کو اپنے مقصد حیات تک پہنچانے کے لیے ایک بہترین اور الہی نظام ہے. یہ وہ نظام ہے کہ جو دنیا کے ہر نظام اور ہر سسٹم کے مقابلے میں ایک پاورفل سسٹم ہے. دنیا کا کوئی بھی سسٹم اتنا پاورفل نہیں ہے جتنا یہ الہی سسٹم پاورفل ہے. سسٹم پاورفل کب ہوتا ہے؟ جو سسٹم اپنے اوپر عمل کرنے والے کو آسانی سے، جلدی اور صحیح مقصد تک پہنچا دے اس کو پاورفل کہا جاتا ہے. دنیا کے جتنے بھی سسٹم ہیں وہ انسان کو انسانیت تک پہنچانے میں کہیں نہ کہیں پہ قاصر نظر آتے ہیں، کہیں نہ کہیں پہ فیل ہوتے نظر آتے ہیں، کہیں نہ کہیں پہ لیٹ ہوتے نظر آتے ہیں. بلکہ اب تو جو سسٹم آ رہے ہیں وہ عام طور سے انسان کو بجائے اس کے کہ انسانیت تک پہنچائیں، انسانیت سے دور کر رہے ہیں. لہٰذا پاورفل ہونا الگ بات ہے، کمزور ہے مقصد کو دیکھتے ہوئے. ہاں، جو لوگ مقصد بھول جاتے ہیں ان کی نگاہ میں وہ پاورفل ہوں گے، وہ اپنی جگہ پہ. مقصد کو دیکھتے ہوئے یہ سسٹم کمزور ہے، ضعیف ہے، ناتواں. اس کے مقابلے میں یہ الہی نظام، الہی سسٹم چونکہ انسان کو انسانیت تک پہنچا رہا ہے، لہٰذا اس سسٹم کو ہم پاورفل سسٹم کہیں گے. اس لیے تقوی پروردگار پہ عمل کرنے والا انسان بھی پاورفل ہوگا. جو پاورفل سسٹم پہ عمل کرتا ہے وہ پاورفل ہوتا ہے. اب سمجھ میں آیا کہ امام خمینی سے کائنات کیوں ڈرتی تھی؟ یہ پاورفل سسٹم نے اس ذات کو پاورفل بنایا تھا. تقوی کی بلندیوں پہ پہنچ جائیے، آپ سے بھی لوگ ڈریں گے. یہ انسان، اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ ہو، کوئی بیکنگ ہو، کوئی آپ کو بڑھائے، کوئی پرموٹ کرے. نہیں، امام خمینی بھی ایک عام گھرانے سے تھے، بہت سادی فیملی سے تھے، لیکن اس جگہ تک جس سسٹم نے پہنچایا وہ ہے تقوی پروردگار. آئیے قرآن مجید کے سلسلے میں جو ہمارے درمیان گفتگو چل رہی ہے وہ آیات، کہ جن آیات میں خداوند متعال نے ہم کو خطاب کیا. صاحبان ایمان، بہت بڑی بات ہے کہ یہ وہ باتیں ہیں، یہ وہ میسیج ہے جس میں خدا ڈائریکٹ ہم کو مخاطب کر رہا ہے. یعنی ہر آدمی سوچے کہ خدا ہم سے کہہ رہا ہے تم، پھر اس کے بعد اس میسیج کی اہمیت محسوس ہوگی. آج جس آیت شریفہ کو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 208، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے صاحبان ایمان، خب جتنے بھی صاحبان ایمان ہیں خدا ان سے کہہ رہا. خب یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ صاحب ایمان ہو اور خدا کی بات نہ مانے. نہ ماننا اس کا مطلب یہ ہے کہ خود اپنے کو صاحب ایمان نہیں سمجھ رہا انسان. اگر کوئی نہ مانے تو یہ خود اقرار ہے اس کا کہ ہم صاحب ایمان. اور ظاہر سی بات ہے، کون ہے جو اپنے کو صاحب ایمان سے خود سے الگ کرے گا؟ یعنی جسے کہا جائے کہ مومنین سے ایمان سے استعفیٰ دینا، کون دے گا استعفیٰ؟ کوئی نہیں دے گا.
लिहाजा फिर ये मैसेज हमारे लिए है और अमल उतना ही अहम है। ऐ साहिब ईमान, साहिबान ईमान, उदखुलु फिस्सिल्म काफ़ा, तुम सब के सब इस्लाम में, इस निज़ाम में, सिस्टम में पूरी तरीके से दाखिल हो जाओ। वला तत्तबेउ खुतवात शैतान, और शैतान के नक्श कदम पे मत चलो, उसको फॉलो ना करो। इन्नहु लकुम अदुव्व मुबीन, इसलिए कि शैतान तुम्हारे लिए खुला हुआ दुश्मन है। सबसे पहले खुद है सिल्म। सिल्म किसे कहते हैं? सिल्म से मुराद यहाँ पे अगर डिक्शनरी के माने के हिसाब से देखा जाए तो सुल, सफ़ा, सलामती, इस माने में, और इस्लाम भी इसी माने में, सलाम भी सलामती ही के माने में, जब मिल के हम सलाम करते हैं तो भी सलामती ही के माने में। तो सिल्म, सलाम, यानी ये सारी चीज़ें जो हैं वो सुल के माने में है, नज़दीकी के माने में, ख़राबियों को दूर करना, नज़दीक होना, आपस में एक दूसरे से मिलना, दूरियों को ख़त्म करना। तफसीर के मैदान में आएंगे तो कुछ लोगों ने सिल्म को इताअत के माने में तफसीर किया, इताअत में दाखिल हो जा। लिहाजा इस आय शरीफा में साहिबान ईमान को खुदावंद मुताल के सामने सुलह और सलामती या तस्लीम के लिए दावत दी गई है कि जितने भी साहिबान ईमान हैं वो अपने आप को खुदा के आगे तस्लीम कर दें। यानी क्या मतलब? अपने आप को खुदा के हवाले कर दें। अब यही तो विलायत के मानी, यही मानी विलायत के, कि क्या तुम्हारे नफ्सों पे तुमसे ज़्यादा हमको हक़ नहीं हासिल, यही तो विलायत के मानी। और हमारा असल वली ज़ात परवरदिगार, खुदा के मुकाबले में कौन है हमारा वली? असल वली ज़ात परवरदिगार, खुदा की विलायत में रसूल हमारे वली, रसूल की विलायत में फिर मौलाए कायनात और बाकी अइमा हमारे वली, और फिर उनकी नियाबत में हमारे उलमा हमारे वली, ये सिलसिला जाता है ज़ात परवरदिगार। लिहाजा उदखुलु फिस्सिल्म, पूरे के पूरे इताअत में, विलायत में, इस्लाम में, इस निज़ाम में दाखिल हो जाओ, अपने आप को इसके हवाले कर दो। ये ख़ुद इस बात की दलील है, चूँकि सिल्म के मानी सुलह सफाई के हैं, कि इस्लाम सुलह सफाई का निज़ाम है, इस्लाम सुलह सफाई का मज़हब है। इस्लाम कोई इख्तलाफ़ नहीं चाहता है, किसी इख्तलाफ़ को पसंद नहीं करता है, हमेशा सुलह सफाई की तरफ दावत दे रहा है। लिहाजा दुनिया के बनाए हुए कानून वो होते हैं कि जो अक्सर आम तौर से लोगों को जंगों तक पहुंचाते हैं, उनकी वजह से इख्तलाफात पैदा होते, उनकी वजह से फसाद होते, लेकिन उसके मुकाबले में खुदा का बनाया हुआ जो कानून है ना उसमें फसाद है, ना परेशानी है, ना मुश्किलात है, बल्कि सुलह सफाई। हाँ, अगर कभी आपको जंग दिख रही है तो ये इस्लाम के कानून की बुनियाद पर जंग नहीं है, बल्कि जंग लादी गई है, जंग लादी गई। एक शरीफ आदमी है, चुपचाप रास्ते पर चला जा रहा, कोई आदमी आके उसको लूटने लगे, मारने लगे, तो क्या करेगा वो? शराफत, इसको कहते हैं कि खुद से इंसान शर ना करे, लेकिन शराफत इसको नहीं कहते हैं कि दूसरे के शर को खामोशी से बर्दाश्त कर ले। ये नामर्दी है, बुजदिली है। इस्लाम इंसान को शर से दूर करता है, नामर्द नहीं बनाता है। लिहाजा दिफा अपनी जगह पे, लेकिन इस्लाम या कानून इलाही इंसान को सुलह और सफाई तक ले जाता है। सबसे मिलजुल के सुलह और सफाई से रहो, किसी के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा नहीं, किसी के ख़िलाफ़ मुश्किलात नहीं, किसी के ख़िलाफ़ परेशानियां नहीं, ऐसी कोई चीज़ें पैदा ना करो। लिहाजा अब इस आय शरीफा के ज़िम्न में बहुत वाज़ह अल्फाज में ये बात कही जा सकती है कि ये आय शरीफा पूरी कायनात के मोमिनीन को, चाहे वो किसी मुल्क से हों, किसी रंग के हों, किसी जगह के हों, किसी ज़बान के हों, जितने भी फ़र्क हों, पूरी कायनात के मोमिनीन को ये ख़िताब करके ये कुरान की आयत सबको सेंट्रलाइज करना चाहती है कि तुम एक विलायत और एक सिस्टम पे सेंट्रलाइज हो जाओ। ये आय शरीफा एक निज़ाम पे सेंट्रलाइज हो जाओ, एक निज़ाम पे मुत्तहिद और मुत्तफिक हो जाओ। ये सिस्टम वही इस्लाम का सिस्टम है, वही निज़ाम विलायत है, वही कानून इस्लाम की इताअत है, वही अल्लाह और रसूल की इताअत है। और कैसे इस पे अमल करो? छांट के, थोड़ा आधा नहीं, काफ़ा, पूरे के पूरे। ये नहीं कि आधा इस्लाम अपना लिया, ये बहुत होता है, ये हमें अच्छा लगता है, ये हमें पसंद नहीं, ये कैसे हो गया? ताज्जुब हुआ, एक जवान ने कहा
जब किसी ने कहा कि आप फला काम कर रहे हैं, अइम्मा तो नहीं किया, तो कहते हैं कि अइम्मा ने तो बहुत कुछ नहीं किया, फिर क्या क्या छोड़ेंगे हम। आप देखें जुर्रत तो देखें, यानी अपने आप को इमाम के मुकाबले में ला रहा है शख्स, औकात क्या है इसकी। चार काम इंसान ने दीन के नाम पे कर लिया तो इतना बड़ा दीनदार बन गया कि अपने को इमाम के मुकाबले में ला रहा है, नाउज़ुबिल्लाह। और फिर बाद में ऐसे ही अफराद सबसे ज़्यादा दीनदार और मजहबी समझे जाते हैं, नहीं पूरे के पूरे दीन में, असल तुमको अपनी मर्जी दाखिल करने का हक नहीं है, तहरीफ है ये, ताहूतियत है ये, हैसियत क्या है कि तुम अपनी मर्जी को दाखिल करो, लिहाजा पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। खूब नहीं दाखिल होना मुखालफत ये क्या है, ये शैतान का इत्तबा, क्योंकि इसी के फौरन बाद खुदा कहता है वला तत्तबे खुतवात शैतान, शैतान के नक्श कदम पे मत चलो। खुतवात समझते कदम स्टेप्स जो शैतान चलता है, शैतान किसी को यूं ही नहीं बहकाता है, एक एक स्टेप करके एक एक कदम करके बहकाता है। इंसान जो बहुत ज़हीन जो बहुत समझदार जिनकी फ़िक्र बहुत डेवलप बहुत शऊर बुलंद ना हो, वो समझ ही नहीं पाते कि शैतान कब बहका ले गया, उनको एहसास ही नहीं होता कि शैतान कब बहका ले गया, बहक जाते हैं और बहकने के बाद भी अपने आप को दीनदार ही समझते हैं। प्रॉब्लम ये, लिहाजा शैतान को हमेशा पहले ही कदम पे पकड़ो, क्योंकि अगर पहला कदम शैतान का इस पर बहुत सारे वाक़ियात हमारे उलमा के खुद में इतना वक्त नहीं है, वरना काफ़ी बातें इसी पे, ये जो आयात और ये जो वजाहत हम पेश करते हैं ये बहुत मुख्तसर, वरना इन आयात पे बहुत तफसीलात हैं, कई कई तकारीर हो सकती हैं इन पे, लेकिन सिर्फ पॉइंट्स हम पेश करते हैं ताकि आशनाई हो जाए। उलमा ने पहले ही कदम पे शैतान को रोका है, इसलिए कि अगर शैतान पहले कदम में किसी को बहकाने के लिए कामयाब हो गया तो दूसरा कदम उसके लिए आसान हो जाता है। पहले ही कदम पे उसको रोक दो, पहले कदम पे उसकी मुखालफत कर दो, वरना फिर शैतान का नफूज उसको गालिबाना आसान हो जाएगा। लिहाजा अगर इंसान पहले कदम पे शैतान को रोक ले तो इंसान गुमराही से बहकने से महफूज हो जाएगा। फिर खुदा क्यों कह रहा है, क्यों ऐसा, इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, वो तुम्हारे लिए खुला हुआ दुश्मन है। सबसे बड़ा दुश्मन हमारे लिए शैतान है, उससे बचना ये हमारी जिम्मेदारी है। आइए अमीर बयान मौलाए मुत्तकियान हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहि अस्सलातु वस्सलाम के कलमा इख़्तिसार के ज़िम्न में, जिस पे पिछले हफ्ते भी हमारी गुफ्तगू हुई थी थोड़ी सी, और थोड़ी सी गुफ्तगू इस हफ्ते, मौला फरमाते हैं कि जब ज़माना और अहले ज़माना पर नेकियों का गलबा हो और कोई शख्स किसी शख्स से कोई बुराई देखे बगैर बदज़नी पैदा करे तो उसने उस शख्स पे जुल्म किया। पिछले हफ्ते गुफ्तगू हुई थी कि अगर नेकी का गलबा हो, मिसाल भी थी कि मसलन अगर मस्जिद में आमतौर से जो लोग आते हैं, यकीनन नौज़ु बिल्लाह, अलबत्ता कहना भी गलत है सिर्फ मिसाल के लिए, कि कोई ये शक करे किसी नमाजी पे कि चोर है, तो ये सुएज़न है, जायज़ नहीं है, चूँकि ऐसा होता नहीं है, लिहाजा माहौल अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, ऐसी बहुत सारी जगह जरूरी नहीं कि मस्जिद ही हो, लिहाजा अब कोई किसी से सुएज़न करे तो इसने उस पर जुल्म किया है। लेकिन इसी के मुकाबले में दूसरी चीज़ मौलाना इरशाद फरमाई कि जब ज़माना और अहले ज़माना पर फसाद का गलबा हो और कोई शख्स किसी से हुस्न ज़न कायम करे तो गोया उसने अपने ऊपर जुल्म किया। देखें आज के ज़माने में कितना भी हालात ख़राब हो जाए, चोरी कितनी भी राज हो जाए, लेकिन फिर भी चोरी बुरी ही मानी जाती है, चोरी बुरी मानी जाती है, लिहाजा चोरी वाला फसाद क्लियर होना कोई इतना मुश्किल नहीं है। बड़े बड़े लोग बड़ी बड़ी दौलतें खर्च करके चोरी छिपाते हैं, लेकिन जब सियासी मामलात बिगड़ते हैं और कुछ इस तरह के हालात होते हैं सब खुलता है और बड़े बड़े घपले और पकड़े गए हैं वो सब आप जानते हैं, लिहाजा वो है गलत। मसला हमको पहचानना होगा कि ज़माने में कौन सा फसाद राइज है कि जिसकी बुनियाद पर आज हम हुस्ने ज़न नहीं कर सकते। मौलाए कायनात ने कहा, यूं ही नहीं कहा, इनकी तहों में जाएं, फिर हम कहेंगे कि मौला का कौल भी कम नहीं है, इन सारे कलमात पे बहुत ज़्यादा तफसीलात की ज़रूरत है, लेकिन जाहिर सी बात है खुतबे में जितना दामन वक्त में गुंजाइश होता है होती है उतने ही हम बात पेश करेंगे, लिहाजा इसमें भी गहराई में जाएं। आज इंसानियत के ख़िलाफ़ प्रॉब्लम है, आज कानून इस्लाम के ख़िलाफ़, बग़ैर किसी तमहीद के डायरेक्ट हम इस पॉइंट को पेश करके और इस बात को ख़त्म करें, आज तालीमात इस्लाम के ख़िलाफ़ मुश्किलात हैं, आज लोगों की निगाह में इस्लाम खटक रहा है,
आज लोग इस्लाम की मुखालफत कर रहे हैं, इस्लाम को नाबूद करना चाह रहे हैं। अगर कोई यजीद से हुस्न ज़न करे कि ये इस्लाम की हिमायत में कुछ करेगा तो आप उसके लिए क्या कहेंगे? यही वो मौरिद है जहाँ के लिए इमाम ने कहा ये अपने आप को धोखा दे रहा है। क्या यजीद से ये उम्मीद पाई जाती है कि वो इस्लाम की हिमायत में कुछ करेगा, इस्लाम का दर्द है उसके दिल में? अगर कोई ऐसा सोचता है तो ये खुद को धोखा दे रहा, क्योंकि ये फसाद राइज है। खूब एक मेयार बन गया हमारे लिए, पैमाना बन गया, अब हर जमाने के यजीद को देखते जाइए। आज के जमाने के जो यजीद, हमको अपने जमाने की बात करना, हमारे जवानों को अपने जमाने का मैसेज लेना, यजीद पे लानत भेजना, उसको पहचानना, ये उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन आज के ज़माने में ये वो मामला नहीं है कि जो हमारे लिए प्रैक्टिकल लाइफ में हो। आज प्रैक्टिकल लाइफ में कौन सा यजीद है? क्या आज ये अमेरिका और इसराइल जैसी इस्लाम दुश्मन ताकतें आज के वक्त की यजीदियत नहीं है? फिर इनसे हम क्यों उम्मीद रखते हैं कि इस्लाम की हिमायत में कुछ करेंगे? ये अगर कोई इनसे ये उम्मीद रखता है कि इस्लाम की हिमायत में इनसे कुछ मिल जाएगा, ये अपने आप को धोखा दे रहा है। अगर ये फिल्म बनाते हैं द मैसेज, तो कभी मत सोचिएगा कि इस्लाम की हिमायत में बनी है। क्यों हमको ये उम्मीद है इनसे कि ये हमारी तबलीग करेंगे? ये तो इस्लाम को नाबूद करना चाहते हैं। अगर ये हमारी बाज़ ऑर्गेनाइजेशन की हेल्प करती हैं कि हम आपकी हेल्प करेंगे, तो ये भूल जाइए कि ये हेल्प इस्लाम की हो रही है। मालूम है कभी कभी हेल्प क्यों होती है? आपका सुबह बहुत अहम इंटरव्यू था, आपका दोस्त नहीं चाहता था कि आप उसमें पहुंचिए, इसलिए कि आप पहुंच जाएंगे तो आप सर्विस ले जाएंगे, उसको नहीं मिलेगी। रात में उसने बहुत कायदे से आपका पैर दबाया, बहुत नरम गद्दे पे आपको सुलाया, थपकी दे दे के सुलाया, बहुत सारा अहतमाम किया, एसी भी लगा दिया, सब कुछ लगाया ताकि आप सुबह इतनी देर तक सोते रहें कि वहाँ ना पहुँचने पाए। ये नादान इस सामने की आसाइश को देख के भूल गया कि इसका मुस्तकबिल में नुकसान है। इस्लाम का सपोर्ट करने का नाटक करने वाले ये इस्लाम से रोकने के लिए इस्लाम के कवानीन को इस्तेमाल कर रहे हैं। वो नहीं, कैसे हो सकता है कि जो इस्लाम को नाबूद करना चाहता है वो इस्लाम का सपोर्ट करेगा और इस्लाम की हिमायत के लिए काम करेगा? ये हो ही नहीं सकता। यजीद से कभी नुसरत की उम्मीद ना रखें। यही वजह है कि जिस वक्त फतेह मक्का के बाद रसूल मक्के में दाखिल हुए थे, बहुत सी मदद का ऑफर आया था, रसूल ने इनकार कर दिया कि तुम कल तक इस्लाम के दुश्मन थे, आज हामी कहाँ से बन गए? दुश्मन से हिमायत नहीं ली जाती है, तारीख आपकी निगाहों के सामने। लिहाजा जो निज़ाम फसाद का निज़ाम हो उससे हुस्न ज़न नहीं रखना चाहिए, जो निज़ाम बातिल का निज़ाम हो उससे हुस्न ज़न नहीं रखना चाहिए। अगर कोई शख्स यहाँ पे हुस्न ज़न रखता है तो ये हुस्न ज़न नहीं है, ये खुद को धोखा दे रहा, और ख़ुद को धोखा देने वाला अहमक तरीन और जाहिल तरीन शख्स होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फ़सल्लि लिरब्बिका वन्हर إن شانئك هو الأبتر اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون اللهم صل وسلم على صاحب الدعوة النبوية اللهم صل على محمد وآل محمد وصولة الحيدرية اللهم صل على محمد وآل والعصمة الفاطمية اللهم صل على محمد وآل محمد والحلم الحسنية اللهم صل على محمد وآل محمد والشجاعة الحسينية اللهم صل على محمد وآل محمد والعبادة السجادية اللهم صل على محمد وآل محمد والآثار الباقية والمأثر الجعفرية اللهم صل على محمد وآل محمد والعلوم الكاظمية اللهم صل على محمد
والرضائے ضربیہ والجود التقویہ والنقاوة النقویہ والهيبة العسكرية اللهم صل على محمد وآل محمد والغيبة الإلهية اللهم صل على محمد وآل محمد وجل ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر ہم اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی تاکید کرتے ہوئے اس ہفتے کی مناسبات میں پہلی مناسبت آنے والی تاریخ جسے ہم 15 اگست کے نام سے یاد کرتے ہیں، السلام علیکم، یہ وہ دن ہے کہ جس دن ہندوستان کا انقلاب کامیاب ہوا اور ہندوستان آزاد ہوا۔ ہندوستان کی آزادی ہمارے دین اور مذہب سے الگ ہٹ کے کوئی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ وطن سے محبت ہمارے ایمان کا جز ہے۔ البتہ اس وقت جو آزادی ہوئی تھی وہ حکومت کی آزادی تھی، حکومت پہ جو غاصب حکمران بیٹھے تھے ان سے ہم نے حکومت آزاد کی، پھر آہستہ آہستہ نظام و سسٹم کی آزادی، اور دوسری طرف کوشش ہوئی کہ جس کوشش کی آج بھی کئی جہد سے ضرورت ہے۔ ایسے حالات میں ہمیں ان افراد کو یاد کرنا چاہیے کہ جنہوں نے اس راستے میں اپنا خون دیا ہے اور قربانی دی، اور وہ قربانیاں اس بات کا باعث ہیں کہ آج ہمیں بھی قربانی دینے کی ضرورت ہے۔ اگر جان کی قربانی کی ضرورت ہو تو وہ بھی دینا چاہیے، لیکن ہر جگہ صرف جان کی قربانی نہیں ہوتی، بہت ساری قربانیاں ہوتی ہیں۔ ملک جب جن حالات اور جن خطرات میں ہو اس سے مقابلہ کرنے میں جو قربانی کی ضرورت ہے وہ درکار۔ مثلا آج کے زمانے میں ایک جو بہت اہم چیز سامنے آ رہی ہے وہ مذہبی فیلنگز۔ ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہمارے ملک سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کو ان فیلنگز سے بچائیں۔ کبھی بھی مذہبی فیلنگز سے کسی ایک مذہب کا نقصان نہیں ہوتا، جب دو قبیلوں میں جنگ ہوتی ہے تو دونوں کے نقصان ہوتے ہیں، دو گھروں میں جنگ ہوتی ہے دونوں کا نقصان ہوتا ہے، دو لوگوں میں جنگ ہوتی ہے دونوں کا نقصان ہوتا ہے، نقصان سب کا ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ فیلنگز پیدا کر کے کوئی ان کا سپورٹ، کوئی نہیں سپورٹ کر رہا۔ فیلنگز پیدا کروانے والے اپنے بنگلوں میں سویا کرتے ہیں، بیچاری عوام سڑک پہ ماری جاتی ہے۔ لہذا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ملک کی محبت کا ثبوت دیتے ہوئے ان بعض اوقات ہوتا ہے، سوشل میڈیا پہ دیکھا گیا ہے، حتیٰ جو نظام کے مسائل ہوتے ہیں وہ تعصب کی بنیاد پہ حل ہوتے ہیں، تعصب کی بنیاد پہ دیکھے جاتے ہیں۔ خوب سسٹم دیکھو، ہندوستان کا سسٹم کیا ہے، سسٹم کے مطابق ذمہ داریاں کیا ہے، اور سامنے والا ذمہ داری پوری کر رہا ہے کہ نہیں۔ بعض اوقات دیکھا ہے نہیں، یہ ہماری پارٹی کا ہے لہٰذا جو کرے سب صحیح، وہ اگینسٹ پارٹی کا ہے لہٰذا جو کرے سب غلط ہے۔ خوب اس تعصب سے ملک نہیں آگے چلتا ہے، پارٹی کے لیے کام کرنا اور ہے، ملک کے لیے کام کرنا اور ہے۔ یہ پارٹیاں بنتی اس لیے ہیں کہ ملک کی تعمیر کریں، نہ یہ کہ پارٹی کی تعمیر میں ملک کی تخریب ہو جائے۔ ملک کو خراب کر کے پارٹی نہیں بنتی ہے، پارٹی اس لیے بنتی ہے کہ ملک بنے۔ یہاں پہ آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ جب بھی ایسے موقعوں پہ کوئی تعصب بھری بات ہو تو حد عقل ہم صبر کریں، یہ بھی قربانی، کیونکہ مشتعل کرنے والی کوئی بات کے جواب میں ہم بھی جذباتی بات کہہ دیں تو اس سے آگ بھڑکے گی۔ یہ آپ کی ملک کے راہ میں حد عقل کم سے کم قربانی کہ ایسی جگہوں پہ خاموش رہے، صبر کا ثبوت دے تاکہ ہمارے ملک کے امن و امان کی فضا باقی رہے۔ اور یہ ہماری ذمہ داری، ہم سب کی ذمہ داری، ان کی بھی ذمہ داری۔ وہ نادان ہے تو نادان کے مقابلے میں ہم تھوڑی نادان بن جائیں گے۔ لہذا اس آزادی کے موقع پہ باوجود اس کے کہ یقیناً سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور بہتر طریقے سے ہو، لیکن خراج عقیدت کا عملی ثبوت یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کو اس بحران سے بچانے کی کوشش کریں، اس لیے کہ یہ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے۔
फिर उसके बाद दूसरी मुनासिबत जो इस हफ्ते की अहम तरीन मुनासिबत है, आने वाली 11 ज़िलक़ादा हम सब के 8वें इमाम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की विलादत बसआदत की तारीख है। मौला के ज़माने के हालात पे यहाँ पे काफ़ी गुफ्तगू हो चुकी है, हम सिर्फ मौला का एक मैसेज पेश करके अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। किसी जगह पे मौला से सवाल किया गया, ये मौला का मैसेज है हम सब के लिए, जब भी हदीस या आयत सुने तो ये समझें कि मौला आपसे कह रहा है, यानी हम सुने तो हम ये ना समझें कि इनसे कह रहे हैं, नहीं, ये मौला हमसे कह रहा है। निज़ाम तभी ज़िंदा होता है जब इंसान ये समझे कि मौला डायरेक्ट हमसे कह रहे हैं, और जब इंसान ये सोचे कि नहीं सबसे कह रहे हैं यानी इन लोगों से कह रहे हैं हमसे, तो कभी भी निज़ाम ज़िंदा नहीं होने वाला। लिहाजा हम ये समझें कि मौला हमसे कह रहे हैं। आपसे सवाल किया गया कि मौला पस्ती के बारे में आप फरमाएं, पस्ती किसे कहते हैं? अब आज हर इंसान पस्ती से बचना चाहता है ना, कोई भी इंसान नहीं चाहता पस्त हो बुलंदी के लिए। अब यह और बात है कि हर आदमी का मेयार होता है, हर आदमी का मेयार होता है, जिसके पास जितनी अक्ल होती है वो बुलंदी के लिए वैसे ही वसाइल यूज़ करता है, वैसे ही वसाइल इस्तेमाल करता है। बाज़ लोग बेचारे समझते हैं कि बुलंदी के लिए दौलत काफ़ी है, बाज़ समझते हैं बेचारे कि ओहदा काफ़ी। मौला से सवाल किया गया पस्ती क्या, खुद अगर हम अपने आप को पस्ती से बचा लेंगे तो ख़ुद ब खुद बुलंदी पर पहुँच जाएंगे। मौला ने जवाब दिया कि जब भी किसी के लिए कोई ऐसी चीज़ हो कि जो उसको खुदा से रोक दे, ये उसकी पस्ती। हर वो चीज़ जो किसी के लिए ऐसी हो कि वो उसको खुदा से रोक दे, यही उसकी पस्ती। यानी हमारी पस्ती क्या है? खुदा से दूरी। हम खुदा से दूर हो जाएं, ये पस्ती। बुलंदी क्या हुई? खुदा से कुर्बत। यही तो कुरान कह रहा है रिजवानु मिनल्लाही अकबर, अल्लाह की ज़रा सी रज़ा कायनात की सबसे बड़ी चीज़ है। जितना आप खुदा से करीब होंगे उतने ही राज़ी होगा। अगर ये एक पॉइंट हम जैसे कहते हैं गांठ बांध के रख लें और इस पर अमल करें तो इसमें ही पूरा निज़ाम छिपा हुआ है, पूरा सिस्टम छिपा हुआ है। हालात हाजरा में जो बात अर्ज़ करना चाहते हैं बहुत जल्दी से वो ये कि अभी एक चीज़ जो सामने आई है कि गूगल ने अपने मैप से फ़िलिस्तीन को हस्फ कर दिया। ये गुंडागर्दी कह लीजिए, मनमानी कह लीजिए, क्योंकि असल वजूद तो है ना फ़िलिस्तीन का, अब अगर है नहीं तो तुम्हारे नाक में दम किससे? इसराइल परेशान किससे? तो आप ख़ुद देखिए कि इन लोगों का झूठ कैसे सामने आता है। गूगल की हमने ख़ुद देखा है, आप भी देखा है, आप हर सब के पास वो ऐप होगा गूगल मैप का, खोलें देखें आप उसमें, फ़िलिस्तीन नहीं इसराइल। अगर आपको याद होगा तो कुछ दिन पहले किसी ने कहा था कि इसराइल को सफ़े हस्ती से मिट जाना चाहिए, तो पूरी दुनिया को मिस लगी जो सबने हंगामा किया था। कैसे कह दिया, कैसे कह दिया, ये गलत है, वही काम बल्कि उससे गलत, क्योंकि इसराइल तो था ही गासिब, इसराइल तो था ही गासिब, इसराइल तो है ही गासिब, उसका वजूद हकीकी वजूद नहीं है, गासिबी वजूद है। जब उसके लिए कहा गया तो इतना खराब लगा। आज तो गूगल ने फिलिस्तीन का जो वजूद है उसको हस्फ कर दिया। अब ये लोग क्यों चुप बैठे? अगर तुम इंसाफ पसंद हो, ह्यूमन राइट के मानने वाले हो, इंसानी हकूक़ पे, तो बोलो ना, जिस पे भी बोलो, लेकिन इस पे कोई नहीं बोल रहा है। मालूम यह हुआ कि ज़माने में फसाद इतना हावी हो गया है कि गासिब की हिमायत में सब बोल पड़े, मजलूम की हिमायत में बोलने वाला कोई नहीं। देख रहे हैं आप हालात को। खूब, बहुत जल्दी से हम अगले पॉइंट की तरफ आए। मौजूदा ज़माने में मजहबी एतबार से गुलू बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है। गुलू समझते हैं, दीन में किसी चीज़ को हद से बढ़ा देना, बिलखसूस अइमे अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बढ़ा देना। अभी एक मौजूद हमारी निगाह के सामने आया, इसलिए हमने सोचा कि इस पर गुफ्तगू की जाए। एक पाकिस्तान के साहब हैं, बहरहाल उनको हम जाकिर नहीं कह सकते, हिंदुस्तान में लखनऊ में एक बहुत बड़े प्लेटफॉर्म पर उनको पेश भी किया गया और काफ़ी उन्होंने वहाँ पे इस्लाम से खिलवाड़ भी किया। अभी उनकी एक क्लिप हमने देखी कि जिस क्लिप में उन्होंने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के वो मशहूर मिसरों में तहरीफ़ किए, सुना होगा आपने, शाह हुसैन बादशाह हुसैन,
उन चार मिसलों को पढ़ने के बाद फिर दो मिसलों का और इजाफा करते हैं, नाउज़ुबिल्लाह, क्योंकि ये मिसले शिर्क है, यानी नखले कुफ्र, कुफ्र नबाशत के उनवान से हम इनको पढ़ रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि आप आगाह हो जाएं, मालूम हो जाए कि इस्लाम पे कैसे हमले हो रहे हैं। निदाए रूही रू अस्त हुसैन, ये वो पढ़ रहे हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह, निदाए रूही, मतलब खूब इसकी तौजीह हो सकती है। अगला मिसरा जो वाकई 100% शिर्क है, कुफ्र है, कहते हैं इस्म अल्लाह, इशारा करके, यानी अल्लाह तो सिर्फ इस्म है, सिर्फ नाम है अल्लाह बस, फिर आगे क्या, ज़ात अस्त हुसैन नाउज़ुबिल्लाह, ये तौहीद पे हमला है, अहम तरीन चीज़ इस्लाम में तौहीद है, मुसलमान कैसे चुप बैठ सकता है, किसी के घर पे चंद सिक्कों पे हमला हो जाए तो बर्दाश्त नहीं होता है, ताज्जुब है कि आज हमारी कौम वाले फख्र करके तारीफ के साथ इस क्लिप को फॉरवर्ड कर रहे हैं, इतना शऊर तुम में नहीं रह गया, आपको मालूम है कि अइमा ने ऐसे लोगों के साथ क्या किया, हम कुछ मिसालें आपके सामने पेश कर रहे हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये आपको बता दें कि ये झूठ है, कहते हैं कि ये दो मिसले थे और छिपा दिए गए थे और हमारे पास भेजे गए, कोई प्रूफ नहीं है इसका उनके पास, झूठ है, मिंबर पे बैठ के झूठ, और अगर सही भी हो तब भी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की बात हमारे लिए अकीदा नहीं है, हमारे पास अइमा मौजूद हैं, लेकिन ये और बात है कि जो उनकी अपनी उनका कलाम है वो वाकई एक मारफत का ख़जाना है, उसमें कोई शक नहीं, उनकी तरफ से कोई तहरीक नहीं है, तहरीफ नहीं है, ये तहरीफ इस खाइन की तरफ से। गुलू से मुतालिक पहले आपको बता दें कि जो इससे इस्लाम को, तशय्यो को नुकसान होते हैं, और दरवाकी यही इनका मकसद भी है, गुलू से तशय्यो के दरमियान शियों के बीच में इख्तलाफ होता, एक आदमी एक बात कहेगा, दूसरा उसका इनकार करेगा, आपस में लड़ेंगे, इससे कौम कमज़ोर होगी बहुत जल्दी जल्दी, दूसरे अकायद कमज़ोर होते हैं, जाहिर सी बात जब अकायद में तहरीफ होगी तो कमज़ोर होंगे, नहीं कमज़ोर होंगे, कमज़ोर होकर अकायद ख़राब होते हैं, तीसरे शियों की बदनामी होती है, दूसरी कौमें वाली सुनेंगे, दूसरी कौम सुनेंगी तो क्या कहेंगे, नहीं कि बदनामी होती हैं, अगियार जो हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं, ये अइमा ने कहा है बाज़ों पर, अगियार जो हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं वो सही साबित होता है, मिसाल दें हम आपको तारीख से कि एक खारजी ने इल्ज़ाम लगाया था कि अहले बैत की मोहब्बत के बाद अमल सालेह की ज़रूरत नहीं है, ये इल्ज़ाम है, ये हकीकत नहीं है, कल को कोई जाके कहे कि खुतबे में ऐसा बयान हुआ, ये गलत है, रॉन्ग है, नाउज़ बिल्लाह, अहले बैत की मोहब्बत के बाद अमल सालेह की ज़रूरत नहीं है और बुरे अमाल का अजाब नहीं होगा, गलत है, ये रॉन्ग है, लेकिन जब हमारी कौम से कुछ लोग ये कहने लगे और मिंबर से ये कहा जाए तो उनको सबूत मिले, देखो हमने भी ये कहा था ना, इनका आलिम ज़ाकिर बयान कर रहा है मिंबर से, उसे क्या मालूम कि ये हकीकत ज़ाकिर क्या है और वाकई ज़ाकिर कौन है, हमारे यहाँ तो प्रॉब्लम है ना, बाज़ औक़ात टाइटल बड़े बड़े होते हैं, अब पाकिस्तान में ऐसे लोगों को अल्लामा कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ हिंदुस्तान में अल्लामा का मियार इतना नहीं गिरा, हाँ मिसाल दे दें, जैसे हमारे यहाँ मौलाना कहा जाता है, हर वो आदमी जो मिंबर पर जाने लगे हम मौलाना कह देते हैं उसको, पाकिस्तानी ऐसे ही अल्लामा कहते हैं, हर वो आदमी जो मिंबर पर जाने लगे उसको अल्लामा कह देते हैं, जब इतने अलकाब के साथ इंसान मिंबर पर जाएगा और ये खुराफात पेश करेगा तो लोग क्या समझेंगे, इसको तशय्यो का अकीदा समझेंगे, कौम की बदनामी है, इसका दिफा हम सब की जिम्मेदारी, लिहाजा अइम्मा इनकी तकजीब करते थे, झुठलाते थे, और जब अइम्मा इनकी तकजीब करते थे, झुठलाते थे, तो ये लोग कहते थे कि ये तो सिर्फ तकय्या की वजह से कह रहे हैं इमाम, ऐसा है नहीं, ये बहाना आज भी इस तरह की बातें होती जो इन लोगों के खुफिया जलसे होते हैं उसमें ये बातें कही जाती, ये तो तकय्या की वजह से कह रहे हैं, हत्ता बाज़ लोग तो ये कहते हैं नाउज़ बिल्ला कि अइम्मा जो नमाज वमाज पढ़ते वो दिखाने के लिए हम लोगों को पढ़ते थे, उनको नमाज की ज़रूरत नहीं है, गलत है, रॉन्ग है, ये गलत है, सादे और कम शऊर वाले इन बातों में फंस जाते हैं। आइए हम आपके सामने कुछ अकवाल या कुछ अहम बातें पेश करें, सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हम वक्त की तंगी की वजह से रेफरेंस नहीं पेश कर रहे हैं लेकिन सबके रेफरेंस यहीं पे नोट, जिसको भी ज़रूरत हो बाद में आके हमसे ले लें। मौला फरमाते हैं कि इनके साथ ना उठो बैठो, ना इनके साथ खाना खाओ, ना कुछ पियो, ना इनसे मुसाफिया करो, यानी कंप्लीट बायकॉट, ये इमाम की हदीस। दूसरी हदीस ये भी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से,
मौला फरमाते हैं कि इस बात से डरो कि ये गाली तुम्हारे जवानों को बर्बाद कर दें, फासिद कर दें। आज देखें यही हो रहा है, ये जवानों को जमा कर करके खुफिया तौर पे अपनी बात पहुंचाते। इस बात से डरो कि ये तुम्हारे दीन को तुम्हारे जवानों को फासिद कर दें, और गुल्लात यानी गुलू करने वाले बदतरीन खुदा के दुश्मन, और खुदा की अजमत को उन्होंने कम कर दिया है, बंदगा ने खुदा की रुबूबियत का दावा किया। तीसरी हदीस ये भी इमाम से ही मुतालिक है, ईसा बिन हिजरानी नाम के एक शख्स, बल्कि इमाम के सहाबी और चाहने वाले, वो इमाम के पास आए। इमाम से उन्होंने कहा, ये थोड़ा सा लंबा वाकया लेकिन हम बहुत जल्दी से पेश कर रहे हैं, हमें याद है कि हम किसी मौके पे इस बात को पेश कर चुके हैं। आके कहा कि जो आग के मुतालिक हो रहा है वो बताएं आपको। उन्होंने कहा बताओ। कहा लोग आपकी इबादत करते हैं। इमाम से कहा लोग आपकी इबादत करते हैं और आपको अल्लाह या उसका जुज़ समझते हैं, और कुछ लोग आपको नबूवत की हद से भी बाला समझते हैं। रवायत में है कि जब इमाम ने इसको सुना तो रोए, इतना रोए कि दाढ़ी आंसुओं से तर हो गई। दाढ़ी से तसव्वुर आपका शायद है, जैसे हमारी दाढ़ी नहीं है तो वो छोटी, अम्मा की दाढ़ी इससे बड़ी होती थी। दाढ़ी आंसुओं से तर हो गई, कितना आंसू निकला। फिर इमाम एक पूरी बात है उसका एक मफहूम आपकी खिदमत में अर्ज कर रहे हैं कि ए खुदा, क्या आपने फर्जंदों का खून अपने हाथ से बहाया? तवज्जो फरमा रहे कि इमाम किस तरफ इशारा कर रहे हैं। या कुरान मजीद की देखें आयात का मिसयूज, कुरान मजीद की आयत शरीफ है जिसमें खुदा बंदे मुताल इरशाद फरमाता है, हुवल्लज़ी फिस्समाए इलाहुन व फिल अर्ज़ इलाहुन व हुवल हकीमुल अलीम। वो खुदा, वही खुदा की जो आसमानों में भी खुदा है और ज़मीन में भी खुदा, और वही सबसे ज़्यादा सुनने वाला और साहिब हिकमत। ये कहते हैं कि फिस्समा इलाहुन, आसमान का खुदा नाउज़ुबिल्ला वो है, नाउज़ुबिल्ला इसलिए कि वो सिर्फ आसमान का नहीं है, ये खुदाई के सिफात के ख़िलाफ़ है। और जो इस आयत शरीफ़ा में ज़मीन के खुदा की बात हुई है, इससे मुराद नाउज़ुबिल्ला अइमा। सारी चीज़ें तारीख में मौजूद हैं, आज की चीज़ नहीं है, पुरानी चीज़ें। ये नाउज़ुबिल्ला ज़मीन वाला खुदा अइमा। जब इस आयत से इस गलत इस्तेमाल को देखा तो इमाम फरमाते हैं कि इनको मजूस, यहूद, नसारा और मुशरिकीन से बदतर इमाम ने इनको कहा। इमाम ने इनको इन सब से बदतर कहा। इमाम फरमाते हैं कि ये लोग ऐसा इसलिए करते हैं, क्यों करते हैं ये लोग? ताकि अपने आप को अहकाम इलाही से बचा सके। आप देख लें आमतौर से वो लोग कि जो अहकाम के बहुत पाबंद नहीं होते हैं वही ये सब करते हैं। नमाज में अली वलीउल्लाह की बातें आमतौर से वही करते हैं जो खुद नमाज नहीं पढ़ते। अहकाम इलाही से अपने आप को बचाने के लिए और अदाए हुकूक से फरार करने के लिए सारे काम, इमाम इसका रीज़न बता रहे। लिहाजा हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने अंदर वो शऊर पैदा करें कि दीन के नाम पर मिलने वाली हर चीज़ को दीन ना समझे, ऐसे अफराद को पहचाने। दुश्मन खुदा है, दुश्मन खुदा से बड़ा कोई दुश्मन नहीं हमारे लिए। अनजाने में है तो उनकी इसलाह की कोशिश करें, इनके इसलाह की दुआ करें। जानबूझ के हैं तो उनकी खयानत को लोगों तक बताएं, इसलिए कि आज के ज़माने में MI6 का हमला इन्हीं के ज़रिए है। कौम में इख्तलाफ पैदा करना, अकायद को कमज़ोर करना, अकायद को बर्बाद करना, सुस्त करना, दूसरों की गलत बातों की तायद करना, ये आज MI6 के मकासद में से है। बिलखसूस तशयों में इख्तलाफ पैदा करना, ये MI6 के नुमाइंदे हैं। MI6 पे हमारी बात हो चुकी है, कोई नई चीज़ नहीं है आपके लिए। लिहाजा हम लोग अहम तरीन काम और बुनियादी काम कि अहकाम पे पाबंदी से अमल करें ताकि अहकाम सुस्त ना पड़ने पाए। अकायद को बेहतर से बेहतर पहचानने की कोशिश करें ताकि हमारे अकायद पे हमला ना होने पाए। ये मामला अइम्मा की निगाह में इतना ज़्यादा अहम है कि अइम्मा ने बाज़ गालियों के लिए नाम लेकर उन पर लानत भेजी। यह अइम्मा की रविश में और अइम्मा की सीरत में ऐसी चीज़ें बहुत कम दिखती हैं। बाज़ गालियों के लिए अइम्मा ने नाम लेके, खूब इस बात को यहीं रोकते हैं। सिर्फ एक पॉइंट इस पे कि आज यही वजह है कि एक चैनल है कि जिसका नाम है फिदक, हमारे 4 आयात एजान ने उस पर बैन लगाया। TV चैनल है, शिया चैनल है, जिसका नाम है फिदक, 4 आयात एजाम, आयतुल्लाह नासिर मकारिम शिराज़ी, आयतुल्लाह हुसैन नूरी हमदानी, आयतुल्लाह जाफर सुबहानी, आयतुल्लाह लुत्फुल्लाह साफ़ी गुलपैगानी। खुदा इन सब की हिफाजत के लिए उनको तूले हयात अता करे।
इन्होंने इन चारों ने इस फिदक चैनल पे बैन लगाया है कि इसको मत देखे। आखिर में एक दो छोटी सी बात बस जल्दी से, क्योंकि वक्त नहीं रह गया है। जैसा कि आपने न्यूज़ में देखा होगा कि दाइश और ब्लैक वाटर के बीच का जो राबता है वो खुल के सामने आ गया। ब्लैक वाटर क्या है, इसकी हकीकत क्या है, मौका नहीं कि उन चीज़ों को पेश करें, और इनका सरगना कौन है। मालूम यह हुआ कि अमेरिका आतंकवाद से लड़ने के नाम पे आतंकवाद की परवरिश कर रहा है। सबसे बड़ा आतंक, इसीलिए तो इमाम खुमैनी ने कहा था शैतान बुजुर्ग, सारी शैतानत की जड़ वहीं से। नाइजीरिया में जुम्बिश इस्लामी के कुछ मेम्बरान, सैकड़ों मेम्बरान ने ज़मीन पे यानी पैदल चल के नाइजीरिया के ये लोग मरकज़ गए ताकि वहाँ पे जाके नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को दरख्वास्त दें कि आगा ज़कज़की को रिहा किया जाए। ये उन्होंने एक बड़ा, और सैकड़ों किलोमीटर चले, ये पैदल सैकड़ों किलोमीटर चले हैं जाके आगा ज़कज़की के रिहाई की दरख्वास्त दें। हम लोगों को भी खामोश नहीं होना चाहिए, अभी वो अरेस्ट हैं, जुल्म व सितम से गुजर रहे हैं, उनके जान की हिफाजत की कोशिश पूरी कौम की जिम्मेदारी और सबका फरीजा है। आइए बारगाह परवरदिगार में दुआ करते हैं, पालने वाले हम सबको आमाल सालिहा की तौफीक इनायत फरमाए, बारेला आमाल कबीहा से महफूज रखे, पालने वाले हमारे गुनाहों को बख्श दे, बारेला हमारे मरहूमीन को बख्श दे, पालने वाले इस्लाम व मुस्लिमीन की हिफाजत फरमाए, बारेला दुश्मन इस्लाम को नीस्त व नाबूद कर, बारेला जो परेशान हाल उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, बारेला जो लावलद उनका औलाद सालिह इनायत फरमाए, बारेला हमारे उलमा का साया हमारे सरों पे बाकी रखे, बारेला रहबर व मराजे को तूले उम्र इनायत फरमाए, बारेला हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमाए, हमें उनके आवान व अंसार में शरीक होने की तौफीक इनायत फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद।